और एक इम्पोर्टेंट बात, अगर आप अपने बाइक का साइड का पल्ला कभी भी निकलवा रहे हैं तो वहाँ पे साइड में जो देख सकते हैं, यहाँ पे जो चेन लगा हुआ है पीछे का, तो यहाँ पे देख सकते हैं नीचे जो है मेरा कपड़ा फंसा हुआ है, यहाँ पे कपड़ा आके लग गया है। तो अगर आप लोग अपने बाइक को खुलवा रहे हैं साइड का पल्ला, तो वहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे जो कचरा होता है उसको साफ करवा लीजिएगा। क्योंकि होता क्या है कि मान के चले कि अगर आप गाड़ी को वॉश भी करवा रहे हैं तो भी वहाँ पे ये पानी नहीं पहुँचता है। तो आज देखने को मिल रहा है, आप लोग को आवाज़ पहले सुनाते हैं, आप लोग यहाँ पर आवाज़ सुनिए। तो कंपनी में क्या करता है सब कि इसको 24 घंटा के लिए रख देता है मोबिल में, और उसके बाद आप लोग का हाइड्रोलिक थोड़ा दिन चेंज करता है। तो वैसे में तो आप लोग को दिक्कत होता है, हाइड्रोलिक लॉक पिन होता है, ये अंदर से लगाया जाता है ताकि आपका जो हाइड्रोलिक है वो इधर उधर घूमे ना। देख सकते हैं घाट बनाया हुआ पिन लॉक करने के लिए। तो दोस्तों, अगर आपके भी रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 के बुलेट में कुछ इस प्रकार का आवाज़ आपके इंजन से आ रहा है तो आप लोग इस वीडियो में बने रहे। मेरा ये खुद का बाइक है और मेरे इंजन में भी कुछ इस प्रकार का आवाज़ देखने को मिल रहा है। आप लोग को आवाज़ पहले सुनाते हैं, आप लोग यहाँ पर आवाज़ सुनिए। तो दोस्तों, आप लोगों ने आवाज़ तो सुन लिया, ये आवाज़ हाइड्रोलिक से आ रही है। यहाँ पे देख सकते हैं ये कम हाइड्रोलिक है। इसको लगाने से पहले इसको हम लोग आधा एक घंटा मोबिल में डाल देते हैं। और आप लोग अगर ये कंपनी में लगा तो कंपनी में क्या करता है सब कि इसको 24 घंटा के लिए रख देता है मोबिल में, और उसके बाद आप लोग का हाइड्रोलिक थोड़ा दिन चेंज करता है। तो वैसे में तो आप लोग को दिक्कत होता है। क्यों दिक्कत होता है कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको गाड़ी का एनी टाइम काम रहता है, तो उनको वो गाड़ी एक दो दिन नहीं छोड़ पाते हैं, जिसकी वजह से उनको काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोगों ने इसको आधा एक घंटा के अंदर में ही इसको इंजन में फिट करवा दिया है। और यहाँ पे इंजन में जो फिट करने वाला है वो मेरा खुद का भाई है, छोटा भाई। यहाँ पे देख सकते हैं ये इंजन को अभी खोल रहा है, पहले पूरी तरह से इंजन खोलेगा, उसके बाद इसको सेट करेगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहे। एक छोटा सा हाइड्रोलिक लगाने के लिए पहले इसको पूरा इंजन को खोलना पड़ेगा। तो पहले यहाँ पे देख सकते हैं मेरा भाई जो है यहाँ पे पहले ऊपर का जो हेड है उसको खोल रहा है। यहाँ पे हेड पूरी तरह से इसने खोल दिया है, अब इसको हेड को निकाल रहा है। हेड यहाँ पे निकालने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है क्योंकि यहाँ पे हेड के साइड में देख सकते हैं एक पत्ती है वो रोक रहा है। तो इसको पहले नीचे करेगा भाई, उसके बाद इसको हेड को निकालेगा। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं हेड तो यहाँ पे निकल गया है, और यहाँ पे जो नीचे का सिलेंडर है वो भी निकल गया है। और सिलेंडर निकलने के बाद इसका जो पिस्टन है वो निकालना पड़ेगा। तो पिस्टन निकालने से पहले पिस्टन का जो लॉक है उसको निकालना पड़ेगा, तभी पिस्टन निकलेगा। और पिस्टन निकालने के बाद यहाँ पे जो नीचे हाइड्रोलिक है उसको निकालना है। तो उसको अभी लॉक होता है, उसको लॉक निकालने के बाद यहाँ पे हाइड्रोलिक निकाला जाएगा और उसके बाद न्यू हाइड्रोलिक डाला जाएगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहे, कैसे हाइड्रोलिक डाला जाता है इस वीडियो आप लोग को दिखाया जाएगा। पिस्टन का लॉक यहाँ पे निकल गया है, आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद इसका पिस्टन के बीच में जो बुश होता है उसको निकालने के बाद ये पिस्टन यहाँ पे निकल गया है। और बाकी का काम है हाइड्रोलिक का, तो वो कैसे निकलेगा आप लोग वीडियो में बने रहें। हाइड्रोलिक निकालने से पहले यहाँ पे हाइड्रोलिक का जो पिन लॉक होता है उसको अंदर से खोलना पड़ेगा, उसको खोल के पिन को निकालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे साइड में जो पल्ला है इंजन का इसको खोलना पड़ेगा, उसके बाद ही हाइड्रोलिक निकलेगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहे, किस तरह से हाइड्रोलिक निकाला जा रहा है आपको ये वीडियो में दिखाया जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं न्यू हाइड्रोलिक जो है वो हम लोगों ने निकाल दिए हैं मोबिल में से, और इसको पोंछ लिए हैं। और पोंछने के बाद अब न्यू हाइड्रोलिक वहाँ पे लगाया जाएगा। और एक इम्पोर्टेंट बात, अगर आप अपने बाइक का साइड का पल्ला कभी भी निकलवा रहे हैं तो वहाँ पे साइड में जो देख सकते हैं यहाँ पे जो चेन लगा हुआ है पीछे का, तो यहाँ पे देख सकते हैं नीचे जो है मेरा कपड़ा फंसा हुआ है, यहाँ पे कपड़ा आके लग गया है। तो अगर आप लोग अपने बाइक को खुलवा रहे हैं साइड का पल्ला, तो वहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो कचरा होता है उसको साफ करवा लीजिएगा। क्योंकि होता क्या है कि मान के चले कि अगर आप गाड़ी को वॉश भी करवा रहे हैं तो भी वहाँ पे ये पानी नहीं पहुँचता है। तो इसीलिए आप जब इंजन का पल्ला साइड का ओपन करवा रहे हैं तो वहाँ पे का जो कचरा है उसको साफ करवा लीजिएगा। ये इंपॉर्टेंट है आपके बाइक के लिए। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं इंजन के नीचे से लॉक पिन तो निकाल लिया गया। अब इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं हाइड्रोलिक निकाला गया है चौक पिलास से। तो यहाँ पे देख सकते हैं हाइड्रोलिक निकल गया है और दूसरा वाला हाइड्रोलिक निकाला जा रहा है। तो अब निकालने के बाद हाइड्रोलिक कैसे लगाया जाएगा ये भी आप लोग को दिखाया जाएगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोनों तो हाइड्रोलिक पुराना वाला निकल गया है। अब यहाँ पे न्यू वाला हाइड्रोलिक लगाने का प्रोसेस आप लोग जान जाए। यहाँ पे देख सकते हैं ये हाइड्रोलिक न्यू वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं एक छेदा आप लोग को दिख रहा होगा, वो छेदा आगे रहेगा, तभी आपका हाइड्रोलिक है वो सही तरीके से आपके बुलेट में इंस्टॉल होगा। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक हाइड्रोलिक डला गया, अब दूसरा वाला यहाँ पे हाइड्रोलिक लगाया जाएगा।
फिर से आप लोग को बता देते हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हाइड्रोलिक में बस एक ही छेद है और आप लोग देख सकते हैं इसमें कहीं छेद आप लोग को देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो अभी यहाँ पे दूसरा हाइड्रोलिक लगाया जा रहा है और पूरा लगाने के बाद हाइड्रोलिक में एक लॉक पिन रहता है, वो भी कैसे लगाया जाए आपको बताया जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे यही हाइड्रोलिक लॉक पिन होता है, ये अंदर से लगाया जाता है ताकि आपका जो हाइड्रोलिक है वो इधर उधर घूमे ना। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे पिन को अच्छे तरह से अंदर लगाया जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं पिन अंदर में लग गया है, इसको चेक किया जा रहा है कि पिन सही तरीके से अंदर चला गया है कि नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं पिन अंदर पूरी तरह से चला गया है, पिन अच्छे तरह से लग गया। और लगाने के बाद ये देख सकते हैं ये पिन को लॉक करता है, ये पिन को लॉक करने के लिए पिन के लगाने के बाद ये लगाया जाता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसमें आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं घाट बनाया हुआ पिन लॉक करने के लिए, यही वाला ये अंदर में लगेगा और इसको अंदर में फिर एक नट कसा जाता है, यही खोलने और कसने में काफ़ी दिक्कत होता है। यहाँ ये नट होता है ये लंकी रिंग से खुलता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसको पहले भाई साफ करा, उसको साफ अच्छे से क्लीन करने के बाद और ये वाला लॉक इसको करेगा तो पूरी तरह से आपका जो पिन है वो अंदर में लॉक हो जाएगा। पिन लॉक अंदर से लग गया है और लगाने के बाद यहाँ पे एलेंकी रिंग से इसको कसा जा रहा है और उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नीचे जो पिस्टन है वो लग गया है। अब इसका जो सिलेंडर है ये यहाँ पे लगाया जा रहा है और यहाँ पे पिस्टन में बैठाया जा रहा है सिलेंडर को अच्छी तरह से। सिलेंडर यहाँ पे लग गया, अब इस पे देख सकते हैं पैकिंग लगाया गया, इंसुलेशन लगाया गया और इसके ऊपर हेड लगाया जा रहा है। हेड पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है अब लगाने के बाद। अगर आप लोग इस वीडियो को यहाँ तक देखें तो थोड़ा सा और रुक जाइए, अब इसका प्रॉपर आप लोग को कंप्लीट दिखाते हैं कि अब ऐसे इसका आवाज़ कैसा हो रहा है पहले से। अब यहाँ पे हेड का ऊपर का पार्ट जो है उसको कसा जा रहा है, पूरा तरह से कसने के बाद इसका आपको आवाज़ सुनाते हैं। आप लोग इसका आवाज़ सुनिए पहले आप लोग। अब आवाज़ देख रहे हो, अब आपको आवाज़ नहीं कर रहा है। अब इसको 2-3 दिन बाद चलाने के बाद आप लोग को प्रॉपर आपको दिखाते हैं कि इसका आवाज़ अब पहले से कैसा कर रहा है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं बाइक पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है और बाइक को हम लोगों ने 2-3 दिन चलाया है ताकि आपके मन में कोई सा भी डाउट ना रहे। अब इस बाइक का इंजन आप लोग को चालू करा के दिखाते हैं कि अब इसका प्रॉपर आवाज़ कैसा कर रहा है पहले से और अब। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हाइड्रोलिक चेंज करने के बाद आप लोग को अब इंजन में थोड़ा सा भी आवाज़ नहीं आ रहा है, अब एकदम न्यू बाइक की तरह इस इंजन का आवाज़ आप लोग को सुनने को मिला। आई होप कि आप लोग को ये वीडियो पसंद है। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दे। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले।